السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. آخری عشرے کی بات کرتے کرتے سترہ رمضان کی وجہ سے کچھ بدر کی بات آ گئی تھی، تو میری گزارش یہ ہے کہ میں تو یہاں مختصر ہی عرض کر سکتا ہوں، اس کو آپ تفصیل سے ضرور پڑھیں سیرت میں بدر کا پورا واقعہ، بلکہ پوری سیرت پڑھیں. تو آخری عشرہ شروع ہونے والا ہے، اس میں دو چیزیں بڑی اہم ہیں، ایک شب قدر اور ایک اعتکاف. شب قدر پانچ راتوں میں گھومتی ہے، ایک ستائیس کی رات ہی شب قدر نہیں، ہمارے پورے ملک میں ستائیس کی رات اس طرح منائی جاتی ہے جیسے یہی شب قدر ہے، حالانکہ اس کو اللہ نے گھما دیا ہے، کبھی یہ اکیسویں ہوتی ہے، کبھی تیئیسویں ہوتی ہے، کبھی پچیسویں ہوتی ہے، کبھی ستائیسویں ہوتی ہے، کبھی یہ انتیسویں ہوتی ہے، اس کو اللہ تعالیٰ نے ایسے متعین نہیں کیا ہے. اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لا رہے تھے شب قدر بتانے کے لیے، تعین کے ساتھ، متعین ہونے کے ساتھ کچھ دو آدمی آپس میں لڑ رہے تھے، تو آپ نے فرمایا کہ میں آیا تھا تمہیں بتانے شب قدر، لیکن ان کی لڑائی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مجھے وہ اس کو بھلا دیا ہے، لہذا اب تم اسے پانچ راتوں میں تلاش کرو. اور یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہوا کہ اللہ نے اسے اس میں گم کر دیا. اگر اللہ تعالیٰ اس کو متعین کر کے بتا دیتے، اور آگے آنے والے زمانوں میں تو پتہ ہے کہ شب قدر میں بھی لوگ شراب بھی پئیں گے، زنا بھی کریں گے، تو پھر ایسی اللہ کی پکڑ آتی کہ شاید ہم بندر اور خنزیر بنا دیے جاتے. تو اللہ تعالیٰ جیسے وہ دسترخوان اترا، عیسیٰ علیہ السلام کی قوم نے کہا دسترخوان اتارو نہیں مان لیا، انزل علینا مائدۃ من السماء، تو عیسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ دسترخوان اتار، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اتار تو دوں گا، لیکن پھر کوئی ایمان نہ لایا تو وہ عذاب دوں گا کہ سب دیکھیں گے. تو دسترخوان اتارا، پھر بھی لوگ ایمان نہیں لائے سوائے تھوڑوں، سوائے چند ایک کے، تو اللہ نے باقیوں کو خنزیر بنا دیا. تو شب قدر متعین ہوتی اور لوگ شرابیں پی رہے ہوتے، جوا کھیل رہے ہوتے، ناچ گانا کر رہے ہوتے، تو پتھر برسنا یا بندر خنزیر بننا ممکن ہے، ایسا ہو تو ممکن ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے طفیل اس کو پانچ راتوں میں گھما دیا. ایک تو پانچ راتیں جاگنے سے چار راتوں کی عبادت اور مل گئی، اور ایک شب قدر مل گئی، اور دوسرا اللہ کی رحمت ہوئی کہ اس کو چھپا رہنے دیا تاکہ اس کی ناقدری نہ ہو، لوگوں کو پتہ بھی نہ ہو، ناقدری نہ ہو. آخری عشرہ مغفرت کا، پہلا رحمت، دوسرا مغفرت، اور تیسرا گناہوں سے، جہنم سے آزادی. آخری عشرہ جہنم سے آزادی کا ہے. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ساری زندگی اعتکاف بیٹھے آخری عشرہ میں. بدر کی جنگ سترہ کو ہوئی تو واپسی تک رمضان گزر گیا، تو نہیں بیٹھے. فتح مکہ رمضان میں ہوا تو یہ دو سال آپ مدینہ سے باہر تھے، باقی آٹھ برس آپ مدینہ میں تھے، اعتکاف فرمایا. آخری دس ہجری میں، جب گیارہ ہجری بارہ ربیع الاول آپ دنیا سے تشریف لے گئے، دس ہجری آپ نے بیس دن کا اعتکاف فرمایا، اور جبریل کے ساتھ قرآن کا دور دو دفعہ فرمایا. ایک دفعہ آپ نے رمضان میں کسی وجہ سے اعتکاف اپنا ملتوی فرمایا، کینسل فرمایا، تو وہ شوال میں دس دن آپ دوبارہ اعتکاف میں بیٹھے. اعتکاف کا موضوع آکافہ کہتے ہیں، مڑ جانا، پھر جانا، پلٹ جانا. تو اعتکاف کا مطلب ہے کہ اس طرح یکسو ہو کے بیٹھنا کہ دل اللہ کی طرف پھر جائے، دل اللہ کی طرف مڑ جائے. تو اس لیے دس دن مسجد کے اندر رہنا اور صرف اللہ سے راز و نیاز اور اللہ کے تعلق بنانے کی کوشش کرنا. اللہ کا فضل ہے ہمارے ملک میں، کیا پوری دنیا میں بہت شوق سے اعتکاف میں لوگ بیٹھتے ہیں.
जब रमजान गर्मियों में नहीं था तो जाना होता था हरमैन में, तो माशाल्लाह जगह नहीं मिलती थी बैठने की, इतने एतकाफ करने वाले लोग होते थे। जब जब कोई चीज रस्म बन जाती है तो उसकी रूह निकल जाती है, रूह निकल जाती है। एतकाफ का मतलब है खलवत में अल्लाह से ताल्लुक बढ़ाना। लेकिन जब वो एतकाफ ही एक मजलिस बन जाए और एतकाफ भी एक भीड़ बन जाए तो वो एतकाफ नहीं रहता, ना उसका वो मकसद पूरा होता है और ना उसका वो अजर मिलता है जो इस पर रखा गया है कि एक दिन का एतकाफ जहन्नम से 3 खंदक दूरी है और 1 खंदक का फासला जमीन आसमान के बराबर है। तो एतकाफ का सही फायदा तब है जब आप बैठने से पहले उलमा से पूछ लें कि कैसे बैठना है, क्या तरीका है। हाँ, मैं मसाइल तो इतनी तफसील से अब यहां नहीं बता सकता, कोई इतने लंबे चौड़े मसाइल हैं भी नहीं। मस्जिद की पाबंदी करनी है, मस्जिद से बगैर जरूरत के निकलेंगे तो एतकाफ खत्म हो जाएगा, बस इतनी सी बात है। हाँ, एक चीज जो एतकाफ को बहुत ज्यादा खराब कर रही है वो ये मोबाइल फोन है। अब हम जा रहे हैं कि हमारा और अल्लाह का ताल्लुक कायम हो जाए, और ये मोबाइल ने तो जिंदगियां खराब कर दी हैं, निजी जिंदगियां खराब हो गई हैं, ताल्लुक खराब हो गए हैं और सेहतें खराब हो गई हैं। बहुत ज्यादा इसका इस्तेमाल है हमारी कौम में। मैं इतना फिरा हूं यूरोप अमेरिका में, सिवाय जरूरत के कभी किसी के हाथ में मोबाइल नहीं देखा। यहां देखो हाथों में मोबाइल पकड़, दो दो मोबाइल पकड़ के चल रहे हैं। कोई कारोबारी भी नहीं है, कोई बड़े ज्यादा मसरूफ भी नहीं है, दो दो तीन तीन मोबाइल रखे हुए हैं। इस कदर अहमकाना हरकतें हैं, गाड़ी चलाते हुए मोबाइल सुनते जा रहे हैं। ओहो, मेरा एक बहुत प्यारा दोस्त इस हादसे का शिकार हुआ कि सामने वाला वो, ये तो अपनी सही लाइन पे जा रहा था, वो इस पे चढ़ गया, उसका तो खेल रहा और मेरे एक दोस्त कीमती की जान चली गई। तो हमारे यहां बहुत बेएहतियाती है, तो कम से कम ये 10 दिन आप मस्जिद में जा रहे हैं मोबाइल घर छोड़ के जाएं, लैपटॉप घर छोड़ के जाएं, और कई वो वीडियो गेम खेल रहे होते हैं, भाई तू एतकाफ ना बैठ, घर जाके बैठ जा, और मोबाइल पे लगे होते हैं, लैपटॉप साथ लेके जाते हैं, वहां कारोबारी सिलसिले चल रहे होते हैं। ये काम तो आप सारा साल करते ही रहे हैं, ये 10 दिन इसलिए फारिग किए जा रहे हैं कि मैं हूं और अल्लाह हो, जब तुम मेरे पास होते हो गोया कोई दूसरा नहीं होता। इस तरह अल्लाह के साथ ताल्लुक बन जाए, इस तरह अल्लाह पाक की मोहब्बत नसीब हो जाए कि फिर सारी जिंदगी अल्लाह ही अल्लाह हो हर वक्त। वैदा इहफज़िल्लाह यहफज़का, इहफज़िल्लाह तजिदहु तुजाहक, अपने अल्लाह को अपने सामने रख, अल्लाह तुझे हर वक्त अपने सामने रखेगा। हा, तू तो, हम तो हैं ही अल्लाह के सामने, हर वक्त अल्लाह को तू तो अपने सामने पाएगा। एतकाफ में भीड़ और रंग बिरंगे खाने और लंबे चौड़े दस्तरखान और बेहिसाब इफ्तारी सहरी, ये सारी चीजें उसकी रूहानियत को खत्म करने वाले। मैं ये नहीं कहता कि इसका अजर नहीं, अजर इंशाल्लाह मिलेगा, लेकिन एक नौजवान, माशाल्लाह अक्सर नौजवान, और ये फैसल मस्जिद इस्लामाबाद में तो सैकड़ों लोग इकट्ठे माशाल्लाह एतकाफ में बैठे हुए होते हैं। थोड़ी जो जो भाई एतकाफ में बैठना चाहते हैं, ये मेरी चंद गुजारशात को जरूर सामने रखें, मोबाइल लेकर ना जाएं, लैपटॉप लेकर ना जाएं, वहां ज्यादा फजूलियात, बेशक अल्लाह के दीन की बातें करें भी सही, सुने भी सही, दावत दें, दावत सुने, तालीम में बैठें, लेकिन फजूलियात में न लगें, ज्यादा वक्त दुआ में लगें। और एतकाफ वाले के लिए ये भी एक बहुत बड़ी फजीलत है कि अगर ये सोया भी हो तो इसकी इबादत का ही लिखा जाता है, इसका खाता, इसका सोना भी इबादत, इसका खाना भी इबादत, इसका वहां आराम करना भी इबादत। लोग रात को जागेंगे तो उनका जागना लिखा जाएगा, लेकिन ये एतकाफ में सोया भी है तो उसका जागना लिखा जाएगा, और 5 रातों में 1 रात तो शब कदर है ही, तो इंशाल्लाह जरूर नसीब हो जाएगी। तो ये चंद एक थोड़े एहतियातें हैं, अगर एतकाफ में बरत ली जाए तो हमें अल्लाह का ताल्लुक नसीब हो। मस्तूरात खवातीन जो घरों में एतकाफ बैठती हैं, तो वो एक कमरा होता है, एक कमरे को वो मुतय्यन कर लिया जाता है, उसी में वो रहती हैं, उससे बाहर नहीं निकलती,
उसी में उन्होंने दिन गुजारना होता है, वो 10 दिन गुजारें, 3 दिन गुजारें, जितने दिन की भी नियत करें। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हमेशा 10 दिन का इतकाफ फरमाते थे, पर एक दफा 20 दिन का फरमाया। और इसमें शब कदर है जो लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर। एक दफा आप तशरीफ फरमा थे और आपने बनू इसराइल के 4 अंबिया का जिक्र किया जिन्होंने 80 साल अल्लाह के रास्ते में जिहाद किया। तो सहाबा ने कहा बड़े गम से, या रसूल अल्लाह हमारी तो उम्र ही 80 साल नहीं होती। तो अल्लाह ने उसी वक्त ये आयत उतारी, लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतुल कद्र वमा अदराका मा लैलतुल कद्र, लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर। कि मेरे महबूब, हम आपकी उम्मत को एक रात देते हैं जो 80 साल से ज्यादा बेहतर है, 1000 महीनों से ज्यादा बेहतर है। तो 1000 महीने तो 80 साल से भी ज्यादा बन जाते हैं। तो कोई खातून, कोई मर्द, कोई औरत, कोई बच्चा, बच्ची, बूढ़ा, जवान, एक रात, वो 5 रातें। आजकल तो हमारे बच्चे सोते ही नहीं है, ऐसे वो कंप्यूटर उल्टे चल गए हैं कि रातों को जागते हैं, दिन में सोते हैं। तो ये 21, 23, 25, 27, 29, 5 रातें अगर जाग लिया जाए, कुछ कुरान पढ़ लें, कुछ तिलावत कर लें, कुछ जिक्र कर लें, कुछ नमाज पढ़ लें, कुछ दुआ मांग लें, एतकाफ में दुआओं का एहतमाम किया जाए, अपने लिए मांगे, अपने घर के लिए मांगे, अपने शहर के लिए मांगे, अपने सूबे के लिए, अपने मुल्क के लिए, पूरी उम्मत के लिए, पूरी दुनिया के इंसानों के लिए, सारी दुनिया के इंसान, 700 करोड़ इंसान हमारे इंसानी भाई हैं। हमें उनके कुफर से नफरत है, उनकी जात से नहीं। हमें उनके जुर्म से नफरत है, उनकी जात से नहीं। हमें मुशरिक के शिर्क से नफरत है, उसकी जात से नहीं। हमें शराबी की शराब से नफरत है, उसकी जात से नहीं। हमें जालिम के जुल्म से नफरत है, उसकी जात से नहीं। अल्लाह इन सबको हिदायत दे दे, ये जन्नत में चले जाएं तो हमारा इसमें क्या नुकसान है। जन्नत में जाएंगे अल्लाह के नबी खुश होंगे, अल्लाह भी खुश होंगे। जहन्नुम में जाएंगे तो इसमें हमारा क्या नफा है। तो हम तो सबके हिदायत की नियत करें और सबके लिए दुआ मांगें। फिर जिनके मुकद्दर में नहीं है तो खुद ही अल्लाह का गैबी निजाम उनको साफ कर देगा। जिनके मुकद्दर में है, अल्लाह ताला जरूर उनके लिए खैर के फैसले फरमाएगा। तो दुआओं का एहतमाम किया जाए, और खास तौर पर इस मुल्क के लिए, यह हमारा देश है, हमारी पनागाह है, लेकिन हमारे अपने हाथों ये लुट गया है, पिट गया है। साजिशें हैं, फलां की साजिश, फलां की होती होंगी साजिशें, दुनिया साजिशों की जगह है और दुनिया मकरो फरेब की जगह है। लेकिन मैं तो यही कहता हूं, तो इधर उधर की ना बात कर, ये बता के काफिला क्यों लुटा। मुझे राहजनों से गिला नहीं, तेरी राहबरी का सवाल है। दिल के फफोले जल उठे सीने के दाव से, इस घर को आग लग गई ई घर के चराव से। पूरे मुल्क की बददियानती किसकी साजिश है, पूरे मुल्क में झूठ ये किसकी साजिश है, पूरे मुल्क में जुल्म व सितम, कत्ल व गारत ये किसकी साजिश है, पूरे मुल्क में फिरकावारियत की नफरत ये किसकी साजिश है, पूरे मुल्क में जिना के अड्डे ये किसकी साजिश है, पूरे मुल्क में जुए शराब के अड्डे ये किसकी साजिश है, दफ्तरों में रिश्वत बदउनवानियां ये किसकी साजिश है, जमीनों पर कब्जे ये किसकी साजिश है, अदालत का बिक जाना, वकीलों का बिक जाना ये किसकी साजिश है, सियासतदानों का बिक जाना ये किसकी साजिश है, तमाम तबका उलमा का बिक जाना, ताजरों का बिक जाना, जिम्मेदारों का बिक जाना किसकी साजिश है। हे अपने ही लगाए हुए जख्म है। इस मुल्क के लिए जरूर दुआ करें। अल्लाह के नबी भी मक्के के लिए दुआ फरमाई, मदीना के लिए दुआ फरमाई, अंसार के लिए दुआ फरमाई, अपने खानदान कबीले के लिए दुआ फरमाई, औलाद के लिए दुआ फरमाई। तो दुआओं का एहतमाम फरमाएं, बहुत बड़ी इबादत है दुआ, बहुत बड़ी इबादत है दुआ। और दुआ का तरीका यह नहीं रब्बाना आतेना फिर दुनिया, दुआ का तरीका यह है कि पहले अल्लाह की तारीफ करें, फिर अल्लाह के नबी पर दरूद व सलाम पेश करें, फिर अल्लाह से बातें करें, बातें बात करें, या अल्लाह तुझे तो पता है मेरे साथ ये हुआ, मेरे साथ ये हुआ, मेरे देश के साथ ये हुआ, मेरे सूबे के साथ ये हुआ, हमारे साथ हमें ये मुसीबत पेश आई, ये मुश्किल पेश आई, और तेरे सिवा कोई करने वाला नहीं। अल्लाह से बातें करो, मिन्नत करो, खुशामद करो। ये दुआ का वो तरीका जो मेरे अल्लाह को पसंद है। हम शुरू हो जाते हैं रब्बाना आतेना फिद दुनिया, कुछ रटी रटाई बातें हैं। एक बात याद रखें, दुआ अल्फाज का नाम नहीं, दुआ कैफियत का नाम। दुआ अल्फाज का नाम नहीं, दुआ कैफियत का नाम। हमारे माहौल है जी मेरे लिए यही दुआ कर दें, मेरे लिए हाथ उठा दें, मेरे लिए हाथ उठा दें,
हाथ उठवाए नहीं जाते, वो दुआ करवाई नहीं जाती, दुआ ली जाती, वो अंदर की कैफियत का नाम दुआ है। फिर वो पश्तो में हो, पंजाबी में हो, सिंधी में हो, सराइकी में हो, बलूची में हो, बरोही में हो, बल्तिस्तानी में हो, गिलगिती में हो, किसी भी जुबान में हो, अगर वो कैफियत है तो अर्श को चीर के पार निकल जाएगी।